हेलो दोस्तों, मैं हूं नीतीश। स्वागत करता हूं आप सभी को आपके अपनी यूट्यूब चैनल टेक्निकल में। दोस्तों, अगर आपका बैंजो भी हमिंग करता है ज्यादा तो उसका प्रॉब्लम एक ही होता है, जो कि आप लोग भी जानते हैं कि पिकअप प्रॉब्लम होता है। तो पिकअप को आप किस प्रकार बना सकते हैं कि हमिंग नहीं करता है, इसमें हमने 3 स्टेप के बारे में ऐसे बात किए हैं। अगर इसे आप कर लीजिएगा तो आपका पिकअप 90% मतलब उसका जो हमिंग साउंड होगा वो खत्म ही हो जाएगा। तो इसमें जो फर्स्ट बात करेंगे हम लोग उसका केबल के बारे में। दोस्तों, उसमें आप केबल जब भी आप यूज कीजिएगा, जो कि कनेक्टर होते हैं एक्सचेंजर मशीन से और जो पिकअप तक आते हैं, वो हाई क्वालिटी के थोड़ा यूज कीजिएगा। और दूसरा बात करते हैं उसका स्पार्किंग। दोस्तों, अगर इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स की बात किया जाए तो इलेक्ट्रॉनिक्स में आपको स्पार्किंग कभी पकड़ा नहीं सकते हैं, आप उसे पकड़ नहीं सकते हैं स्पार्किंग को। दोस्तों, अगर इलेक्ट्रिकल की बात करें तो इलेक्ट्रिकल में हाई अमाउंट में वोल्टेज रहते हैं, और जिसके कारण अगर कहीं पे लूज कनेक्शन होता है तो आर्क वहां पे बनता है, जिसके माध्यम से हम लोग पकड़ लेते हैं आसानी से कि यहाँ पे स्पार्क कर रहा है, कुछ लूज कनेक्शन होगा। तो उसी प्रकार अगर पिकअप की हम बात करें तो पिकअप क्या है कि पिकअप एक इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस है। इसमें बहुत लो वोल्टेज का यूज किया जाता है, और जो कि इसमें स्पार्किंग होता भी है तो आपको नहीं दिखाई देता है, आप उसे नहीं पकड़ सकते हैं। तो इसमें आपको करना क्या होगा, जैसे कि पिकअप का ये जो यहाँ पे सॉकेट आप देख रहे हैं, इस सॉकेट को आप यहाँ पे देखिएगा तो यहाँ पे आपको दिखाई देंगे एक पिन होते हैं। इस पिन को आपको क्या करना है, सबसे पहले इसे रगड़कर साफ कर लेना, और साफ करने के बाद फिर ये जो इससे यहाँ पे पिन है ये ढीले हो जाते हैं। ढीले होने के कारण वहां पे स्पार्किंग होता है, और वो स्पार्किंग साउंड के रूप में बदल जाते हैं। साउंड के रूप में बदल जाते हैं वो स्पार्किंग आपके एक्सचेंजर मशीन तक जाते हैं, और फिर एक्सचेंजर मशीन से जो भी आपने कनेक्ट कर देते हैं बॉक्स वगैरह में, वहां तक चले जाते हैं। तो इसका एक कारण होगा। तो इसे आप सबसे पहले आपको करना क्या है कि जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, ये जो आप यहाँ पे एक बीच में आपको दिखाई दे रहा होगा कुछ पतला टाइप पे, इसे आपको क्या करना है कि इसे आपको ऊपर कर देना है। ऐसे इस प्रकार कुछ ऐसे तार वगैरह लेकर इसे आप ऊपर कर लीजिएगा। तो इससे होगा क्या कि जो यहाँ पे हिलते हैं कोड आपके, तो उस समय जो स्पार्किंग होता है वो स्पार्किंग क्या होता है कि ऑडियो के रूप में बदल कर और फिर आउटपुट में आपको दे देता है। तो सबसे पहले आपको लूज कनेक्शन से बचना है। दोस्तों, अब बात करते हैं थर्ड नंबर में। तो थर्ड नंबर में आता क्या है, जैसे कि आपका कोड भी अच्छा क्वालिटी का है, आप कोड भी अच्छा क्वालिटी का वहां पे यूज कर रहे हैं, और आपका जो जैक है, जैक से प्रॉब्लम आपको ऐसा लगता है कि नहीं है, जैक मेरा ठीक ठाक बैठ जा रहा है, तो फिर थर्ड नंबर में जो बात आता है अर्थिंग का। दोस्तों, अगर एक्सचेंजर मशीन के साथ साथ वहाँ पे आप डिले मशीन का अगर इस्तेमाल करते होंगे तो वहाँ पे डिले मशीन में एक अर्थिंग का स्लॉट दिया हुआ रहता है, जो कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। इससे आपको अर्थिंग कर देना होगा। आप अर्थिंग करने के लिए किसी रड वगैरह को जमीन में कम से कम 5 से 6 इंच गाड़ देना होगा, और गाड़ कर फिर यहाँ से तार को उठाकर और उस अर्थिंग में दे देना होगा, जिससे कि आपका जो जैसे ही लीकेज करंट वगैरह होंगे वो सारे के सारे ग्राउंड हो जाएंगे और आपका बैंजो हमिंग नहीं कर पाएगा। उम्मीद करते हैं बातें आपको समझ में आ गई होगी। अगर आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले नए वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।